तो मेरी पतंग फटने के बाद मैंने इसे भेज दिया था नीचे ताकि इसकी मरहम पट्टी अच्छी तरीके से हो सके। फिर मेरी छोटी बहन ने इस पतंग की मरहम पट्टी की और ये पतंग उड़ने के काबिल बन गया। और मेरे पतंग के ऊपर जाते ही मुझे देखने को मिलता है ये दोनों पतंग में तो पेचे हो चुके थे और अब बारी है कि कौन कटेगा। वैसे आपको क्या लगता है कि कौन कटेगा, नीचे वाला कि ऊपर वाला, कमेंट करके बताना। फिर आधे घंटे पतंग उड़ाने के बाद मैं चला था अपने दोस्त के साथ गैस वेल्डिंग के दुकान पे, क्योंकि मेरे दोस्त के बाइक का साइलेंसर हो चुका था खराब और उसे वेल्डिंग करानी थी। तो मुझे इस साइलेंसर को ठीक कराते कराते हो गए पूरे 1.5 घंटे, लेकिन ये साइलेंसर ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा है। और फाइनली 2 घंटे बाद हमारे साइलेंसर को गैस वेल्डिंग की मदद से जोड़ दिया जाता है और हमारा साइलेंसर बनके तैयार हो जाता है। तो इसी बात पे कर दो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले मिनी व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।